दोस्तों, आपने सांप को अपना केचली उतारते तो जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सांपों के लिए केचली उतारना बहुत ही मुश्किल होता है। सांप अपना केचली उतारने के लिए सबसे पहले एक सुनसान जगह पर चला जाता है और कई दिनों तक खाना पीना भी छोड़ देता है। फिर वो अपने सिर के पास किसी पत्थर या नुकीली जगह से कट लगा लेता है, जिसमें उसे काफी दर्द होता है। और कट लगाने के बाद अपने आसपास के चीजों जैसे पेड़ या पत्थर से अपने शरीर को रगड़ रगड़ के अपना सारा केचली उतार देता है। फैक्ट नंबर 2, आपको पता है कि जब एक ड्रैगन फ्लाई रोमांस करता है तो उनका पूंछ दिल का आकार ले लेता है। फैक्ट नंबर 3, मगरमच्छ बूढ़े हो जाने पर अपने पुराने दांत तोड़कर नए दांत उगा लेते हैं। फैक्ट नंबर 4, डॉल्फिन सोते समय हमेशा उनका एक आंख खुली रखती है। फैक्ट नंबर 5, एक वयस्क शेर का वजन 200 किलो से भी ज्यादा होता है और इसकी लंबाई 7 से 8 फीट हो जाती है। क्या आपको शेर पसंद है? कमेंट करके बताएं।